ये जो टक टक है इसको हमने बिल्कुल फ्री में ख़त्म करना है। वो कैसे करना है, गरारी की हमने साइड चेंज करनी है, क्योंकि पहले जो लिखाई वाली साइड थी वो बैर की तरफ थी। अब हमने इसकी जो लिखाई वाली साइड है वो हमने अंदर की तरफ रख के हमने इस तरह यानी कि हमने इसको फिट करना है। बिल्कुल ये आसान तरीका है और बिल्कुल फ्री में हमने इसकी जो टक टक है वो हमने मुकम्मल तौर पे दोस्तों ख़त्म करनी है। गरारी को हमने फिट करना है। फिट करने के बाद इसका जो लाक है, लाक को हमने फिट करना है। लाक को हमने बराबर करना है, क्योंकि 2 अदद होल है जहां पर जो बोल्ट है वो हमने लगाने हैं 10 mm के। जो बोल्ट है 10 mm के, इन बोल्ट को हमने अच्छी तरह टाइट करना है। बोल्ट टाइट करने के बाद दोस्तों यही तरीका है बिल्कुल फ्री में टक टक को खत्म करने का, क्योंकि काफी दोस्त व्हील के बैरिंग भी तब्दील करते हैं, गरारी का बैरिंग भी तब्दील करते हैं, उसके बाद भी इसकी जो टक टक है वो खत्म नहीं होती। दोस्तों हमेशा के लिए हमने टक टक को बंद करना है। ये जरा जहन में होना चाहिए, जिस वक्त बाइक जोर लगाती है तो उस वक्त ज्यादातर आवाज होती है। कुछ बाइक ऐसी होती हैं जो लगातार करती हैं। तो आज हमारा टॉपिक है CD70 हो या चैनल 70 हो या CG125 हो, ज्यादा जोर लगाती है यानी कि जो चढ़ाई पे जाती है तो बाइक टक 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 की आवाज करती है। कुछ बाइक ऐसी होती हैं लगातार करती हैं, कुछ बाइक ऐसी होती हैं जिस वक्त ज्यादा जोर लगाती है यानी कि 3-4 सवारी हो या चढ़ाई पे जाती है तो बाइक टक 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 की आवाज करती रहती है। हालांकि यहाँ तक जो बैरिंग है वो भी चेंज करवा चुके हैं, लेकिन जो बाइक की साउंड है वो खत्म नहीं हुई। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखें दोस्तों, आपको जरूर फायदा हो गया। ये बाइक का जो मैग्नेट केस है ये खुला हुआ है। बाइक को हमने गेयर लगाना है। गेयर लगा के फ्रंट गरारी है, 2 अदद इसके बोल्ट हैं 10 mm के, इनको हमने खोल लेना है 10 नंबर टी रॉड के साथ। ये 2 अदद बोल्ट हैं 10 mm के, 1 अदद इसका लॉक है। लॉक को भी हमने निकाल लेना है। लॉक निकालने के बाद गरारी को हमने निकाल लेना है। गरारी निकालने के बाद इसकी हमने साइड चेक करनी है, क्योंकि जिस वक्त नई गरारी हम लगाते हैं जो लिखाई वाली साइड होती है वो बैर की तरफ होती है। जिस तरह के ये आपको नंबर नजर आ रहा है और सनटेक कंपनी की गरारी है वो भी आपके सामने है, यानी कि जो लिखाई वाली साइड है वो बैर की तरफ है। दोस्तों ये जो टक टक है इसको हमने बिल्कुल फ्री में खत्म करना है। वो कैसे करना है, गरारी की हमने साइड चेंज करनी है, क्योंकि पहले जो लिखाई वाली साइड थी वो बैर की तरफ थी। अब हमने इसकी जो लिखाई वाली साइड है वो हमने अंदर की तरफ रख के हमने इस तरह यानी कि हमने इसको फिट करना है। बिल्कुल ये आसान तरीका है और बिल्कुल फ्री में हमने इसकी जो टक टक है वो हमने मुकम्मल तौर पे दोस्तों ख़त्म करनी है। गरारी को हमने फिट करना है। फिट करने के बाद इसका जो लॉक है, लॉक को हमने फिट करना है। लॉक को हमने बराबर करना है, क्योंकि 2 अदद होल है जहां पर जो बोल्ट है वो हमने लगाने हैं 10 mm के। जो बोल्ट है 10 mm के, इन बोल्ट को हमने अच्छी तरह टाइट करना है। बोल्ट टाइट करने के बाद दोस्तों यही तरीका है बिल्कुल फ्री में टक टक को खत्म करने का, क्योंकि काफी दोस्त व्हील के बैरिंग भी तब्दील करते हैं, गरारी का बैरिंग भी तब्दील करते हैं, उसके बाद भी इसकी जो टक टक है वो खत्म नहीं होती। दोस्तों हमेशा के लिए हमने टक टक को बंद करना है। ये जरा जहन में होना चाहिए, जिस वक्त बाइक जोर लगाती है तो उस वक्त ज्यादातर आवाज होती है। कुछ बाइक ऐसी होती हैं जो लगातार करती हैं। यही तरीका है, बिल्कुल आसान तरीका है। गरारी की साइड चेंज करें। अगर गरारी की पहले साइड चेंज करवा चुके हैं तो उसके बाद इसकी जो गरारी है वो हमने न्यू लगानी है। सबसे पहले हमने इसकी गरारी खोल के इसकी जो साइड है वो हमने चेक करनी है। अगर नंबर वाली साइड बैर की तरफ है तो हमने साइड चेंज कर देनी है। अगर नंबर वाली साइड यानी कि पहले भी एक मरतबा चेंज करवा चुके हैं तो दूसरे नंबर पे हमने दोस्तों गरारी जो है वो हमने न्यू लगानी है। यही तरीका है, बिल्कुल आसान तरीका है दोस्तों।